हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू फराज इंजीनियरिंग अकेडमी। व्यूअर्स, ये 1.5 टन का ग्री का एसी है। इसकी आज मैं सर्विस करूंगा। आप इसकी कंडीशन देख लें। इसका ब्लोअर भी देखें, इसका बहुत ज़्यादा डस्टी हुआ है, इसमें बहुत ज़्यादा गंदा हुआ है ये। और इसका वेपोरेटर भी देखें कितना ज़्यादा गंदा हुआ है। इसको अभी मैं सर्विस करूँगा हाई प्रेशर वाशर की मदद से, मशीन की मदद से इसकी सर्विस होगी आज। आप देख सकते हैं इसकी अभी की कंडीशन क्या है और सर्विस होने के बाद की भी इसकी कंडीशन आप देख लीजिएगा। व्यूअर्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और मज़ीद टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल पे विज़िट करें। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं।